Welcome to Plutus Academy. So we are here again with our second video of noun. Some part of noun has been discussed in our previous video, and this is the second video of noun, and we're gonna start with noun and gender. आज हम किससे शुरू करेंगे? Noun और gender से हम शुरू करेंगे. Okay. So noun and gender, see friends, noun and gender are gonna tell us that how many types of gender, in how many types of gender a noun can exist. Okay, so basically gender of noun is divided into four parts. Gender, चार तरह के noun के gender exist करते हैं. And out of the four, the first is masculine gender. The first gender which we'll be talking about is masculine gender. It represents male gender. Fine. So masculine gender will represent male gender. There are certain nouns which are used to show strength, energy, power and firmness. Such nouns are considered as masculine in gender. So pronoun representing male gender are used with them. If you remember guys, so in the previous video we have already discussed the word personification. अगर आप लोगों को ध्यान हो तो हमने पिछली वीडियो में personification के बारे में discuss किया है. वही बात यहाँ पर repeat होने जा रही है. मैं आपको दोबारा बता देती हूँ कि personification का मतलब होता है किसी non-living thing को. हाँ friends, किसी non-living thing को क्या मान लेना? Human being मान लेना और उसके साथ human being की quality को attach करना. तो ये सेंटेंस यहाँ पर क्या कह रहे हैं? There are certain nouns which are used to show strength, energy, power and firmness. Such nouns are considered as masculine in gender. बहुत से ऐसे nouns होते हैं जो क्या शो करते हैं? Strength, energy, power और firmness. और उन noun को friends जब उनका personification किया जाएगा तो उनको किसमें कंसीडर किया जाएगा? मैस्कुलिन जेंडर में कंसीडर किया जाएगा. फॉर एग्जांपल, द सन ग्लेयर्ड एट मी विद हिज क्रूल आईज. इट्स सो पॉसिबल थिंग. वी नो कि सन की आंखें नहीं होती हैं, बट स्टिल वी आर यूजिंग आईज विद सन. दैट मींस वी आर personifying the sun, and that's why we are using masculine gender here. So the sun glared me with his cruel eyes. Death was with his bare hands was waiting for her. हमें पता है डेथ के कभी भी हाथ नहीं हो सकते हैं. अगेन हम यहाँ क्या कर रहे हैं फ्रेंड्स? Personify कर रहे हैं, एंड अगेन वी आर यूजिंग मैस्कुलिन जेंडर हेयर. Thunder is making his way through the town. Okay, thunder. Thunder is also a bit negative thing. It's very strengthening. बहुत energy होती है इसमें, powerful होते हैं. तो हम यहाँ भी क्या कर रहे हैं? Masculine gender use कर रहे हैं. तो सबसे पहला जो हमने पढ़ा वो masculine gender पढ़ा. और personify करते हैं अगर हम strong चीजों को, तो हम हमेशा कौन सा gender use करते हैं? Masculine gender use करते हैं. ओके, इसके अलावा यहाँ क्या लिखा हुआ है आगे देखते हैं. मूविंग ऑन फर्दर, लेट्स हैव अ लुक एट दिस पेज. ओके, वी ऑलवेज यूज मैस्कुलिन जेंडर प्रोनाउन विद द फॉलोइंग वर्ड. सी द बेसिक थिंग इज वेयर एवर द जेंडर इज अननोन. आई एम रिपीटिंग अगेन, वेयर एवर द जेंडर इज अननोन, ऑलवेज एंड ऑलवेज राइट मैस्कुलिन जेंडर. See, there are many words, बहुत से words ऐसे होंगे जहां हमें उनका gender पता ही नहीं होगा. Because we live in a patriarchal society, friends, इसलिए हम हमेशा masculine gender को prefer करते हैं जहां भी हमें gender नहीं पता होता. For example, words like everyone, anyone, no one, someone, everybody, nobody, somebody and anybody. These all are examples of indefinite pronoun. ये हम हमारे pronoun chapter में आगे आने वाले videos में फिर से देखेंगे. लेकिन everyone should perform his duties well. You should always remember students कि ये जो nouns होते हैं, ये जो pronouns होते हैं, इनका जो basic nature होता है वो singular होता है. इनका जो basic nature होता है वो singular होता है. तो इनके साथ कभी भी their या them ना use होके his, him use होता है. So everyone should perform his duties well.
समवन इज गोइंग आउटसाइड विद हिज ब्लू बाइसिकल. तो जहां भी हमें जेंडर नहीं पता होगा वहां हमें क्या यूज करना है, मैस्कुलिन जेंडर यूज करना है. आई होप आप हमारी इस बात को ध्यान रखेंगे. सो द नेक्स्ट जेंडर व्हिच वी हैव टू डिस्कस इज फेमिनिन जेंडर. मैस्कुलिन जेंडर वॉज रिप्रेजेंटिंग मेल सेक्स. नाउ फेमिनिन जेंडर विल रिप्रेजेंट फीमेल जेंडर. There are certain nouns which are used to show beauty, gracefulness and gentleness. Okay friends, तो personification हम जान चुके हैं क्या होता है. Personification जब हम strong चीजों की करते हैं तो हम क्या use कर रहे हैं, masculine gender use कर रहे हैं. लेकिन उसके एकदम opposite जब हम कोई चीज बहुत ही peaceful है, beautiful है, gentle है, उनका पर्सोनिफिकेशन कर रहे हैं तो उन्हें क्या माना जाता है, दे आर कंसीडर्ड एज फेमिनिन इन जेंडर. तो उनके लिए प्रोनाउन कौन से यूज होंगे जो किसे रिप्रेजेंट कर रहे होंगे, फीमेल जेंडर को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे. और ऐसे कौन कौन से नाउन्स होते हैं, शिप, कार, ट्रेन, जेलसी, मून, रिवर, नेशन, होप. फॉर एग्जाम्पल, द मून इज डांसिंग इन द स्काई विद हर ब्राइट लाइट. ओके, सो द मून इज द मोस्ट ब्यूटिफुल थिंग, मोस्ट ब्यूटिफुल थिंग. सो दैट्स वाई वी आर यूजिंग फेमिनिन जेंडर इन दिस. नेचर हैज शोन हर क्रुएलिटी ऑन द पीपल ऑफ भुज. नेचर भी के साथ भी हम क्या यूज करते हैं, फेमिनिन जेंडर यूज करते हैं. फ्रांस इज प्राउड ऑफ हर आर्किटेक्ट्स. तो यहां हम पर्सोनिफिकेशन कर रहे हैं इन दोनों सेंटेंसेस में, लेकिन थर्ड सेंटेंस में पर्सोनिफिकेशन नहीं हो रहा. कंट्रीज के लिए भी अगर उनके सोशल, ज्योग्राफिकल या पॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में ना बात की जाए और एक नॉर्मल स्टेटमेंट दी जाए तो उनके लिए कौन सा जेंडर यूज होता है, फेमिनिन जेंडर यूज होता है. व्हेन ज्योग्राफिकल कंडीशंस ऑफ अ कंट्री आर बीइंग यूज discussed, then we use it for the country. You should remember this thing कि जब अगर हम geographical conditions को discuss कर रहे हैं तो हमें उनके लिए क्या use करना है, it use करना है. Otherwise we'll be using feminine gender for the country. Okay, so strong और harsh चीजों के लिए हम क्या use कर रहे हैं, masculine gender use कर रहे हैं. और soft और calm और peaceful चीजों के लिए हम क्या use कर रहे हैं, feminine gender use करें. Okay, so the third is common gender. So the third gender of noun is common gender. See students, there are certain words which are common to both male and female. बहुत से ऐसे words होते हैं. अगर मैं बात करूं actor की, तो actor is a male gender word. और actress क्या है, एक female को represent करता है. लेकिन कुछ words ऐसे होते हैं which are common for both male and female. For example, teacher. Teacher को बोलकर हम ये नहीं बता सकते हैं कि टीचर मेल है या फीमेल है. सो दिस इज द वर्ड विच इज कॉमन फॉर बोथ मेल एंड फीमेल. ओके, एंड द अदर एग्जांपल्स ऑफ कॉमन जेंडर इज थीफ, नेबर, सर्वेंट, टीचर, स्टूडेंट एटसेट्रा. ओके, अगेन जब हमने यही सेम बात, स्टूडेंट्स हमने अभी दो मिनट पहले इंडेफिनिट प्रोनाउंस के लिए पढ़ी थी और हम दोबारा उसी बात की तरफ जाएंगे कि द जेंडर ऑफ द अबव नाउन इज नॉट क्लियर. और आप ध्यान रखिएगा इस बात को, जहां कहीं भी जेंडर क्लियर नहीं होता है वहां वी ऑलवेज हैव टू मेंशन मैस्कुलिन जेंडर. वी ऑलवेज एंड ऑलवेज हैव टू मेंशन मैस्कुलिन जेंडर. ओके, लेट्स हैव अ लुक एट द एग्जांपल्स. डॉक्टर एंड हिज पेशेंट आर टॉकिंग लाउडली. सो वी आर यूजिंग मैस्कुलिन जेंडर. वी डू नॉट नो दैट वेदर द डॉक्टर इज मेल और फीमेल. Second is, the teacher is teaching with a red pen in his hand. Okay, again, we don't know the gender of the teacher here. That's why students, we are using masculine gender, his, in this sentence. Chaliye. Okay, so now, what we have to discuss is, there are three words related to child in common gender, and these are baby, infant, and child. These are baby, infant and child. Okay. Common gender में हमें आगे क्या पढ़ना है, तीन words है, baby, infant and child. See, generally हम prefer नहीं करते हैं इनके gender को disclose करने के लिए. So if gender is not mentioned in the sentence for these three words, कौन कौन से, baby, infant and child. You should remember, baby, infant and child. If the gender is not mentioned in the sentence for these three words, then for all these three words
वी हैव टू यूज इट. अगर जेंडर मेंशन नहीं है स्टूडेंट्स तो हम इनके साथ इट यूज करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, द बेबी हैज ब्रोकन इट्स लेफ्ट आर्म. द बेबी हैज ब्रोकन इट्स लेफ्ट आर्म. द चाइल्ड हु इज प्लेइंग हैज ब्लू बॉटल इन हिज हैंड्स. ये गलत है, इन इट्स हैंड्स होगा. द चाइल्ड हु इज प्लेइंग हैज ब्लू बॉटल इन इट्स हैंड. सो बेसिकली व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड, अगर हम इन दोनों ही सेंटेंसेस पर दोबारा ध्यान दें तो हमें पता चलेगा कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में कहीं जेंडर नहीं बताया गया है, इसलिए यहाँ पर हम क्या यूज कर रहे हैं, इट यूज कर रहे हैं. लेकिन अगर इन तीनों वर्ड्स के लिए जेंडर मेंशन किया जा रहा है तो उस केस में हम जेंडर के अकॉर्डिंग जो है प्रोनाउन यूज करेंगे. द चाइल्ड हु वन द कॉम्पिटिशन लास्ट नाइट वॉज अ बॉय. यू शुड कंसिडर दिस पॉइंट वेरी केयरफुली स्टूडेंट्स, कि जो चाइल्ड है वो हमने मेंशन कर दिया है कौन था, बॉय था. देन वी कैन डेफिनेटली यूज ही वॉज वेरी एक्टिव. एंड द सेकेंड सेंटेंस इज द बेबी वॉज अ गर्ल. अगेन वी हैव मेंशन द जेंडर इन द सेंटेंस गाइस, शी वॉज वेरी ब्यूटिफुल. सो वी हैव यूज द प्रोनाउन अकॉर्डिंग टू द जेंडर. ओके फाइनली, सो द लास्ट जेंडर इज न्यूट्रल जेंडर. न्यूट्रल जेंडर नाइदर रिप्रेजेंट मेल नॉर फीमेल, इट रिप्रेजेंट नॉन लिविंग थिंग्स. नॉन लिविंग थिंग्स कौन सी होती है, जिनका कोई जेंडर ही नहीं होता है. नॉन लिविंग थिंग्स कौन सी होती है, जिनका कोई जेंडर ही नहीं होता है. सो वी हैव टू रिमेंबर, वॉट वी हैव टू रिमेंबर, देर आर टोटल फोर टाइप्स ऑफ जेंडर. फर्स्ट इज masculine gender. Masculine gender is going to represent male. Second is feminine gender. Feminine gender is going to represent female. Third is common gender. Common gender includes words which are common to both males and females. And the final one is neutral gender. Neutral gender non-living things ke liye hota hai, students jinka koi gender nahi hota hai. Okay, let's move on further. Okay, इफ ए नाउन इज फॉलोड बाय अ प्रीपोजिशन. फाइन, देखिए अगर कोई नाउन है, सपोज इस नाउन को नाम दे देते हैं हम नाउन वन, और उस नाउन को कौन फॉलो कर रहा है, प्रीपोजिशन. फ्रेंड्स अगर कोई फॉलो कर रही है, इफ ए नाउन इज बीइंग फॉलोड बाय अ प्रीपोजिशन, और उस प्रीपोजिशन के बाद क्या हो रहा है, वो नाउन खुद को रिपीट कर रहा है. अगर कोई नाउन है, सॉरी इट शुड बी नाउन वन. अगर यहाँ नाउन वन है और उस नाउन वन को कौन फॉलो कर रहा है, प्रिपोजिशन फॉलो कर रही है, और उस प्रिपोजिशन के बाद दोबारा नाउन आ रहा है, तो उस केस में जो ये नाउन होंगे वो किस फॉर्म में होंगे, सिंगुलर फॉर्म में होंगे. किस फॉर्म में होंगे, सिंगुलर फॉर्म में होंगे, और उनके साथ सिंगुलर वर्ब ही यूज किया जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, He is becoming weak day by day. Car after car. It should not be cars after cars. कभी भी ये प्लूरल नहीं हो सकते. अगर सेम नाउन्स के बीच में एक प्रिपोजिशन आ रही है, हमेशा सिंगुलर लिखे जाएंगे और वो सिंगुलर वर्ब लेंगे. कार आफ्टर कार इज अराइविंग. डोर टू डोर सर्विस विल बी प्रोवाइडेड फॉर पोलियो ड्रॉप्स. ओके, so if a definite numeral adjective, इसको there is another word for this definite numeral adjective and the another word is cardinal adjective. इसे दूसरा नाम इसे क्या दिया जाता है, cardinal adjective भी इसे कहा जाता है. cardinal adjective किसे represent करता है, students counting को represent करता है. c for cardinal and c for counting. 1 2 3. okay, अगर इफ अ डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव इज फॉलोड बाय द फॉलोइंग नाउन्स, कौन कौन से नाउन्स, पेयर, स्कोर, हंड्रेड, थाउजेंड, डजन, मिलियन, बिलियन, स्टोन, ग्रॉस, देन द नाउन्स शुड बी यूज्ड इन सिंगुलर फॉर्म. अगर कोई भी काउंटिंग इन नाउन के साथ आ रही है तो ये नाउन कौन सी फॉर्म में यूज किए जाएंगे, सिंगुलर फॉर्म में यूज किए जाएंगे. आई हैव गिवन हिम 2000 रुपीज. थाउजेंड सिंगुलर है यहाँ. I bought 4 dozen oranges. So 4 is basically the cardinal adjective here, and again dozen is singular. I donated 6,000 rupees in charity. Again 6 is the cardinal adjective here, and 1,000 is singular here. But if the above mentioned nouns are followed by of, then the nouns will be used in plural form. देखिए
पहले हम बात कर रहे थे कि इनके साथ क्या है, कोई कार्डिनल एडजेक्टिव आए, यानी कि कोई काउंटिंग प्रेजेंट हो तो ये नाउन किस में यूज होंगे, सिंगुलर फॉर्म में यूज होंगे। लेकिन नेक्स्ट पॉइंट हम इनके बारे में क्या पढ़ रहे हैं कि अगर इनके साथ प्रिपोजिशन ऑफ यूज की जा रही है तो ये किसके किस में होंगे, प्लूरल फॉर्म में होंगे। फॉर एग्जाम्पल, थाउजेंड्स ऑफ पीपल गो फॉर हज एवरी ईयर, सो हियर इज द प्रिपोजिशन ऑफ एंड वी आर यूजिंग दिस नाउन इन प्लूरल फॉर्म। मिलियंस ऑफ रुपीज गॉट वेस्टेड ऑन दिस प्रोजेक्ट, अगेन प्रिपोजिशन ऑफ एंड द नाउन इज प्लूरल फॉर्म। शी डोनेटेड थाउजेंड्स ऑफ रुपीज, तो अगर इन नाउन के साथ क्या आ रहा है, कार्डिनल एडजेक्टिव यानी कि काउंटिंग आ रही है, तो हम इन्हें किस में यूज करेंगे, सिंगुलर फॉर्म में यूज करेंगे। लेकिन अगर इनके साथ काउंटिंग नहीं बल्कि ऑफ प्रिपोजिशन आ रही है तो हम इन्हें किस में यूज करेंगे, प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे। ओके, सो द थर्ड पॉइंट व्हिच वी हैव टू कंसीडर इज सर्टेन नाउन्स एग्जिस्ट इन प्लूरल फॉर्म्स ओनली। बहुत से ऐसे नाउन्स होते हैं जो ऑलरेडी प्लूरल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, जिनकी कोई सिंगुलर फॉर्म नहीं होती। ओके, सो इट्स मेंशन हियर आल्सो, वी कैन नॉट मेक देम सिंगुलर बाय रिमूविंग देयर एस, हम उन्हें सिंगुलर नहीं बना सकते हैं एस रिमूव करके। सो प्लूरल वर्ब इज यूज्ड विद देम, वी हैव टू कंसीडर दिस पॉइंट फ्रेंड्स, कि वो प्लूरल फॉर्म में ही एग्जिस्ट करते हैं और उनके साथ प्लूरल वर्ब ही यूज किया जाएगा। एंड सच नाउन्स आर पैंट्स, पजामास, ट्राउजर्स, प्रोसीड्स, रिमेन्स, कॉन्ग्रेचुलेशंस, फायरवर्क्स। अगर आपने कभी भी दिवाली पर क्रैकर्स के पैकेट्स को नोटिस किया हो तो आपको अच्छे से पता होगा उन पर कभी फायरवर्क नहीं लिखा होता है, फायरवर्क्स लिखा होता है। ओके, सो ऑल दीज नाउन्स आर एग्जिस्ट इन प्लूरल फॉर्म एंड दे ऑलवेज टेक प्लूरल वर्ब विद देम। वेयर आर माई ट्राउजर्स, फाइन, आई नीड अ बिट टाइम टू एडमायर माई सराउंडिंग्स, नाइस, ही वॉज बॉर्न इन नोएडा on the outskirts of Delhi in 2002. Very correct. Fine. Okay, so the next point is some nouns exist in plural form. Okay, यही बात हमने पहले डिस्कस की थी, डिफरेंस देखते हैं यहाँ, बट दे आर सिंगुलर इन मीनिंग। कुछ नाउन एग्जिस्ट तो किसमें करते हैं, प्लूरल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन उनका मीनिंग जो होता है वो क्या होता है फ्रेंड, सिंगुलर होता है। सो वी यूज सिंगुलर वर्ब विद देम, और इसलिए हम उनके साथ क्या यूज करते हैं, सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फिजिक्स, इकोनॉमिक्स, लिंग्विस्टिक्स, पॉलिटिक्स, इनिंग्स, आपने नोटिस किया हो, जो लोग क्रिकेट मैच के फैन होंगे, रिकेट्स, बिल, बिलियर्ड्स, एथलेटिक्स, न्यूज एटसेट्रा। फिजिक्स इज अ टफ सब्जेक्ट, बिलियर्ड्स इज माई फेवरेट गेम, नो न्यूज इज अ गुड न्यूज, फाइन। तो ये ऐसे नाउन है, दे एग्जिस्ट इन प्लूरल फॉर्म बट दे हैव सिंगुलर मीनिंग, और इसलिए हमें उनके साथ हमेशा क्या यूज करना है, सिंगुलर वर्ब जो है वो यूज करना है। ओके, सो द फिफ्थ पॉइंट फॉर द नाउन इज सम नाउन्स एग्जिस्ट इन सिंगुलर फॉर्म। सिंगुलर फॉर्म और प्लूरल फॉर्म को हम कैसे डिफरेंशिएट करते हैं, जहां एस सी आई एस नहीं लगता वी जनरली टेक दैट पार्ट एज अ सिंगुलर फॉर्म, और जहां एस सी आई एस प्रेजेंट होता है स्टूडेंट्स, हम वहां उसे प्लूरल फॉर्म मानते हैं। सो some noun exists in singular form which means they do not end with s but are plural in meaning, lekin unka meaning kya hota hai, plural hota hai. So the point which we have to consider here is plural verbs, plural verbs, remember it, plural verbs are used with them and such nouns are cavalry, gentry, gentry means group of gentlemen and gentlewomen, clergy, infantry, poultry, peasantry means group of farmers, cattle, children. The peasantry of this village have their own form. Peasantry के बाद s नहीं आ रहा है, लेकिन still it has a plural meaning. इसलिए हम यहाँ क्या use कर रहे हैं, have use कर रहे हैं. The gentry of this colony generally have their get-togethers at community center. Cattle are grazing in the farms. Okay, so students, there are. This is the last point of noun which we will going to read. And the last point is there are certain nouns that exist in a single form, in both singular and plural form. बहुत से noun ऐसे होते हैं जो एक ही form में exist करते हैं। अगर हम उन्हें singular use कर रहे हैं तो भी हम उन्हें वैसे ही लिखने वाले हैं, और अगर उन्हें हम plural उसमें use कर रहे हैं तो भी हम उन्हें वैसे ही लिखने वाले हैं। Students, हम उनके साथ कभी भी s या es
ऐड नहीं कर सकते, लेकिन ध्यान रखिएगा इस बात को, हम उनके साथ सिंगुलर वर्ब और प्लूरल वर्ब दोनों यूज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन द सेंटेंस. ओके, वन फिश इज देयर इन द पॉन्ड, सो आई एम टॉकिंग अबाउट द सिंगल फिश, सो आई एम यूजिंग इज. देयर आर मेनी फिश इन द पॉन्ड. नाउ दिस यू शुड नोटिस दिस थिंग कि अब हम किसकी बात करें, बहुत सारी की, लेकिन स्टिल वी आर यूजिंग द सेम नाउन फिश हियर. सो दीज आर द फिश, शीप, सीरीज, डियर, एयरक्राफ्ट, काउंसिल, टीम एंड मोर ओवर स्पीसीज. ये ऐसे नाउन हैं जो एक ही फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं. फाइन, सो विद दिस द थ्योरी ऑफ नाउन इज कंप्लीट. ओके.